हेलो फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं सी बीच चंद्रभागा। कोणार्क जब आए तो ये सी बीच देखना ना भूले, बहुत शानदार बीच है। आप देख रहे हैं दर्शक लोग आए कर यहाँ अपना मनोरंजन कर रहे हैं। और ये देखिए यहाँ क्या शानदार नज़ारा है समुंदर का। ये देखिए यहाँ आप राइड भी कर सकते हैं, 4 व्हील राइड है यहाँ। आप देख रहे हैं, ये देखिए समुंदर मेरे पीछे, समुंदर को आपको नज़दीक ले जा रहा हूँ। ये देखिए आप क्या शानदार नज़ारा है।